जी मैडम, क्या दिक्कत थी आपको बच्चे को? यही थी, मुझे खांसी रहती थी और पंप लेता था, सांस की बीमारी थी। अच्छा जी। हाँ। कब से थे जी प्रॉब्लम? तो मतलब कि 3-4 साल से थी। अच्छा जी। और इससे पहले भी कहीं इससे दवाई वगैरह इनकी चल रही थी? पहले पानीपत से चली, अच्छा फिर जी। जींद से। अच्छा जी, रूटीन में चल रही थी इनकी दवाई? हाँ जी। अच्छा जी। और इसके बारे में जब अब इनको जब ये प्रोडक्ट दिया है, हाँ जी। इम्नोडोग और ये तुलसी, जिनको सांस की प्रॉब्लम थी, हाँ जी। तो कब से चलवा रहे हो इनको? वो 1.5 महीना हो गया। अच्छा, कुछ रिजल्ट आ रहे हैं इनको? हाँ पहले से जी। कितना? सांस में भी मतलब कि रिजल्ट बेटर है। 100 में से क्या परसेंट है इनको रिजल्ट? तो से मतलब कि 70% तो होगा ही। 70% रिजल्ट है इनको? ठीक है जी। आपका नाम ऋतु और गांव आपका? बाबूपुर। ऋतु बाबूपुर से। अच्छा जी। तो आप इससे संतुष्ट हो? हाँ जी। आप इसके बारे में क्या कहना चाहोगे? पंप वगैरह भी यूज करता है प्रोडक्ट? हाँ जी, करता था। तो अभी पंप ले रहा है? नहीं जी, दवाई देने के बाद मतलब कि पंप बंद हो गया है। अच्छा जी। हाँ जी। अच्छा जी। तो इस दवाई के बारे में आप क्या कहना चाहोगे जो आपने ये इनको दी है? यूरोप। इम्नोडोग और ये तुलसी। तुलसी। तो ये ठीक है, मतलब दवाई इसके बारे किसी में आप कुछ क्या संदेश बोलना में चाहोगे कि इसके भाई लिए। इनके जैसे जो मरीज है वो भी इस दवाई का यूज करें? तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे, कैसी दवाई मैम दवाइयाँ आपको कैसी कैसी लगी लगी आपको? है? यूनोडॉक दवाई मतलब कि अच्छी दवाई है। और इसके रिजल्ट भी काफी बेटर है। हमने अपने बच्चों को दी है, और पहले से काफी रिजल्ट भी बेटर आया है। अच्छा जी। और जो आपकी ये सासू माँ थी इनको क्या प्रॉब्लम थी? थोड़ी सी उठने की भी, दमने की प्रॉब्लम थी, और घुटनों में भी दर्द था। अच्छा, तो इनके लिए क्या चलाया? आपको कितना आराम आ रहा है? कितना, अगर जो 100 में से बोलूं मैं, कितना परसेंट आपको लग रहा है कि भी मेरे को आराम है? ज्यादा तो है नहीं, अच्छा जी। थोड़ा आराम है। कितना फिर भी 100 में से अगर जो बोल रहे 20%, 30%, कब से ले रहे हो? 40% आराम है। अच्छा, कब से यूज कर रहे हो दवाई? जब चला करी थे भाई ने मना करी थी। अच्छा, एक मात्र महीना, एक डेढ़ महीने से महीना। स्टार्ट आपकी है? चलो ठीक है। 100 में से 40% आपको भी रिलीफ आ रहा है? चलो ठीक है। पहले घुटनों में आंटी का कितना दर्द रहता था आपको? बस होगी मैम, कहीं